नमस्कार, हमारी आवाज़ पिछड़ा समाज न्यूज आप देख रहे हैं। जैसे अभी हम इस वक्त मौजूद हूँ जो कि शनि मंदिर है और इस जगह का क्या नाम है, लेबर चौक। यहाँ पर डेली इकट्ठा 200 से 250 के बीच होते हैं, लेकिन इनसे 200 से ज़्यादा आदमी यहाँ पर खड़ा होते हैं अपने काम के लिए। लेकिन कितने लोग जा पाते हैं या नहीं जा पाते किससे है जी। यहाँ का विधि व्यवस्था क्या है? काम जो आप कर रहे हैं, काम सर महीना में 10 दिन जाता हूँ, फिर नहीं जाता हूँ। 2 दिन गया फिर बैठे रह जाता हूँ। आने की इस भाई तरीके से आपका भाई है ना, जी तो आप क्या चाहते हैं यहाँ? सर, यहाँ रोज हमें काम मिले, यही चाहता हूँ बस, और क्या कहूँ। और यहाँ पर जो है मजदूरी रेट कितना मिलता है आपका? सर कोई 300 दे देता है, कोई 400 देता है, कोई और आम का जो है मजदूर को जो ताकत से मेहनत करता है उसको 700 दिहाड़ी होनी चाहिए, क्योंकि तभी इनका घर परिवार भी चलेगा। बिजली पानी रेंट सब चीज देना पड़ता होगा आपको। पानी बिल देता हूँ, बिजली बिल। आपका साथ क्या क्या प्रॉब्लम बताइए, आप जो अभी कह रहे थे। मैं तो एक ही बात बोलना चाहूँगा हाँ कि देखो, जो कंपनी में आदमी काम कर रहा है जी, वो 4 आदमी का काम 1 आदमी से करवाया जा रहा है। 4 आदमी के काम 1 आदमी से एक आदमी से करवाया जाता है। और जैसे यहाँ से कोई लेबर लेके जाता है, हाँ। जैसे 10 आदमी का काम है तो वो 5 ही लेबर लेके जाएगा, उसको पूरे दिन खटाएगा वो। अच्छा, पूरे दिन खटाएगा वो है। शाम को पैसे लेने का नंबर आएगा तो कहेगा 10 मिनट बैठो भी। ये सब आपके साथ परेशानी होती है? परेशानी होती है हाँ। पैसे देने में। एक बात और, अगर किसी को चोट लग जाए काम के टाइम पे है तो आदमी की 50 रुपए पट्टी करवा के छुट्टी कर देते हैं। अच्छा, यानी कि उसकी दिहाड़ी मारी जाती है। हाँ, दिहाड़ी उसकी मारी दिहाड़ी जाती मारी जाती है और ट्रीटमेंट छोटा मोटा फर्स्ट एड करवा के आपको। देखो अभी आपके सामने है, ये आपके सामने है ये। अच्छा, आप देख सकते हैं जीता जागता उदाहरण जो है इसका भैया का काम करने में दिहाड़ी पे आज जो मजदूर है। आप लोग सामने आइए ना, आप पीछे कैमरे के पीछे क्या कर रहे हैं? आप लोग आगे आ जाइए, आगे आ जाइए। इस भैया जो है काम करने के लिए गए थे और इसका हाथ में चोट लगा और इसको जो है काम से निकाल दिया गया। काम से निकाल दिया गया। और उसके बाद क्या मात्र इसको 50 रुपया में जो है नॉर्मल फर्स्ट एड जो होता है ना, वो ट्रीटमेंट करवा के आपको जो है छुट्टी करा दिया। आज 8 दिन हो गए, 8 दिन हो नहीं गए। दी? 8 नहीं, झाड़ी दिया, अच्छा दिहाड़ी दिया, लेकिन 8 दिन तो हो गया ना मेरे को खाली बैठे बैठे। ऐसे में कौन लेके जाएगा मेरे को काम पे, ये बताओ। तो आप सेफ्टी से काम कीजिए ना। सेफ्टी- आप क्योंकि आप डेली खड़ा होते हैं, अब वो कंपनी वाले तो आप परमानेंट तो उसके अंदर नहीं काम कर रहे हैं ना, जो आपको सिक्योरिटी देगी वो। देखो ये चलिए और आगे बात करते हैं। आप क्या करते हैं? हम ये लेबर कार्ड वाले हैं। हाँ? लेबर जो है मजदूरी वाले भाई भी साहब भी आइए यार, आगे आइए। मजदूर हैं भाई साहब भी। हाँ? मजदूर है। कहाँ से आप हैं? हम यूपी के हैं सर। यूपी से? हाँ जी। कितने दिन यहाँ काम मिल पाता है? ज़्यादा ज़्यादा हफ्ते में मिल जाए, एक आध दिन मिल जाए तो मिल जाए, उसके बाद नहीं मिलता है सर। आने की ये सब जितने भी आम मजदूर हैं सभी को लेबर कार्ड होना चाहिए। और ये नहीं मुखड़े की तरह लेबर कार्ड नहीं, कितने का यहाँ पर लेबर कार्ड जो है बरेब में सबको बना दिया गया होगा। बनाया है? नहीं बना इन लोगों का। और कई जगह हमको सुनने में आया कि लेबर कार्ड जब बन गया तो पेमेंट उस पे नहीं आ रही है। नहीं आ रही है ना जी? नहीं आ रही। हैं? हमारी खुद नहीं आई है। आपका भी बना है हाँ, लेकिन बना है। पैसा नहीं आ रहा। एक भी नहीं आया है। और ई श्रम कार्ड जो है मजदूरों को लिए सभी को बनाया गया था ताकि उसमें 4000 रुपया जो है सालाना दिया जाएगा, लेकिन वो भी नहीं आ रहा है। उसमें पैसे कहाँ आ रहा है? ये कब बना था आपका? हो गया काफी दिन। यानी सिर्फ खाली बरहेब में जाके वो अपना पास ही तो करवा के रह गया। अरे नहीं मिल रहा है, सामान खाली आती है। ये जो है शनि मंदिर चौक के पास मैं मौजूद हूँ और यहाँ पर इस तरीके से विधि व्यवस्था को लेकर आगे आइएगा। आप नंबर दिया है, आप क्या बदलाव चाहते हैं? हिंदुस्तान बदलाव होना चाहिए। क्योंकि यानी कि जिस तरीके से 5-5 वर्षीय में जो है कोई भी बने 5 साल के बाद उसको रिटायर करो। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि इनका कहना हुआ कि वैसे जो है नेता होना चाहिए, वैसा मंत्री होना चाहिए जो आम मजदूर का जो है काम करे, ये ना कि जो है कुर्सी तोड़ने के लिए सिर्फ उसको बना दिया जाए। और क्या कहना चाहेंगे आप? और कंपनी में जबरदस्ती काम कराया जाता है और गाली गलौज किया जाता है। इस पर रोक लगाया जाए सरकार को, नहीं तो सरकार को एकदम समझेंगे कुत्ते के समान है। कंपनी में ही काम कर रहे थे? काम कर रहे थे लेकिन वहाँ से हटा दिया गया। क्यों हटा दिया गया? क्या परेशानी थी? काम नहीं है वहाँ, काम नहीं है।
अनेक जब तक उसके पास काम था उस तब तक रहा, उसके बाद हटा दिया गया। उसके बाद हटा दिया गया। ये आप देख सकते हैं जब कंपनी में परमानेंट काम कर रहे थे उसमें। हाँ, परमानेंट कर रहे हैं। पहला नंबर उसमें यही दिक्कत है, गाली गलौज ज्यादा देता है, वाहन चोद भोसड़ी वाला सब चीज बोलता है, ये नहीं होना चाहिए। मिलता है। अच्छा, अब वो भी ले जाता है, जो बंदा ले जाता है कंपनी का बंदा कहता है इसमें 100 रुपया कमीशन, 400 रुपया तो बेटी जो अब 12 घंटा गांड फाड़ के यहाँ 6 बजे तक गांड फाड़ के काम लेता है। अब क्या करेगा, मजबूर है। कहाँ से है भैया यार? हम तो बिहार घर हुआ मेरा। बिहार से। हाँ, बिहार में विधि व्यवस्था क्या है? अरे वो नीतीश बा मादर चोद कुछ नहीं, वो तो मादर चोद है, तो नीतीश बा मादर चोद है तो अरे वो तो कह रहा है अब हम तो ये अरे वो चरसी है, गांजा पीता है, चरसी है तो क्या कहेगा वो। हाँ, तो वो कह रहा है कि हम जो है प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। हाँ, प्राइम मिनिस्टर, वो एक बिहार संभला नहीं है, प्राइम मिनिस्टर बनता है वैसा ही आदमी। कैसे प्रकार के नेता है वो? अरे महाचूतिया इंसान है तो बोले ना, चूतिया वो कैसा होता है, चूतिया कैसा होता है, बस वैसा ही है वो। बिहार को तो खा गया, ये वो लालू खाया, दूसरा भी खा गया। अनेक दोनों आ रहा है। अब जो बिहार में जो है 2024 में लोकसभा का जो चुनाव होगा उसमें क्या होना चाहिए? बस बस हो जाएगा, वो सीधे बोरिया बिस्तर समेट के हो जाएगा। बीजेपी की सरकार आना चाहिए। बीजेपी का आना हाँ चाहिए। आप एकदम आना, समर्थन करते हैं? हाँ एकदम करते हैं बीजेपी का, बीजेपी का एकदम रामनिवास के इलाका रहते हैं। हाँ, इस बीजेपी का तरीके से आप देख सकते हैं कि अगर बिहार में काम होता तो आम मजदूरों की ये आवाज नहीं निकलती, एकदम सही। क्योंकि जो है अगर 1200 किलोमीटर चल के जो है दिल्ली आए हैं कमाने के हाँ लिए। हाँ 1200 अगर किलोमीटर। यही विधि व्यवस्था होता, सुनते हैं कि कंपनी जो है मारुति बिहार में ही 2004 में जाने वाली थी, लेकिन वो सब तो ले गया उठा के, कहाँ से कहाँ ले गया। ये सब जो है आप विधि लालू व्यवस्था। खा गया, फर्टिलाइजर खा गया। हाँ, अब जो बचा खुदा था नीतीश बा खा के बराबर कर दिया। ये चरसी भरो दिन गांजा पीते रहता है, चरसी को बना के पिलाते रही है ना चिलम में। दारू बंद कर दिया, वो चुतिया दारू बंद कर वो तो कह रहा दिया। है दारू पूरे बंद है बिहार में, दारू बंद है। सवाल नहीं उठता है, दारू बंद है। और दारू तो उससे ज्यादा बिकने लगा है, बच्चा पीने लगा दारू। साला वो बना वो कथी कहता है, झमरुआ कौन दारू से दारू बहुत ज्यादा मर रहा है बिहार हाँ में। हाँ सही है, सही है, मर रहा है। 2 नंबर यूरिया खाद का दारू बनाता है। मोतिहारी जब जाते हैं रिपोर्टिंग करने के लिए, मुजफ्फरपुर जाते हैं रिपोर्टिंग करने के लिए, तो आज महुआ जो शुद्ध बनता था दारू, अब वो बनने लगा फिनाइल गोली से, हाँ यूरिया खाद से, यूरिया खाद से, जो कि आज मरने लगा है लोग। वो महुआ वाला लिक्विड डाल देता है, कहता है महुआ का दारू है। साला महुआ का दारू है ये। हैं? तो क्या करेगा आदमी। इधर सब नीतीश का काम है। आपका घर कहाँ हुआ? हमारा तो बेगूसराय जिला हुआ घर। इस तरीके से आप देख सकते हैं, अभी हम उस जगह वीडियो कवरेज कर रहे थे जो कि लेबर चौक है, शनि मंदिर है। इन्हीं वायरल सच मुद्दे को हम वीडियो बिहार से कवरेज करने के लिए अभी हम दिल्ली आए हैं, ताकि सभी जनता का कहना था कि बिहार में तो आप जाते ही हैं, लेकिन हर जगह का जो है पत्रकार का एक जो होता है करने का, कि हर जगह का रिपोर्टिंग रखना चाहिए, ताकि जितने भी हमारे देश में है सभी जगह से अन्य राज्य से यहाँ पर मजदूर आते हैं काम करने के लिए। बिहार में रोजगार है, दिल्ली यहाँ क्या करने थे? अगर बिहार में रोजगार मिलता है अगर तो दिल्ली बिहार का- में रोजगार होता तो यहाँ क्या तो हम करना है? यहाँ क्यों आते? किस लिए आते हैं? फैक्ट्री 4-5 गो लग जाता तो हाँ आते और की यहाँ। सब खा गया, फर्टिलाइजर खा गया, रिफाइनरी खा गया, सब कुछ तो खा गया, खा के बराबर कर दिया। हाईवे है जो बंद के लिए बिहार में, हाँ? जो भी हाईवे जो भी बिहार में बंद चीनी करा। मिल पर क्या था, करना? हसनपुर में अभी भी है, हसनपुर में अभी भी है। आने की यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिहार के लेके जो है आम मजदूर 1200 किलोमीटर चल के यहाँ भी आया है, और यहाँ भी धक्का मुक्का खा रहे हैं। किसी दिन काम लगता है, किसी अरे सप्ताह में 2 दिन काम लगा, वो भी 400 रुपया लगा, कहता है कि इसमें 100 रुपया कमीशन चाहिए। देखिए वहाँ भाई कंपनी, काम इसलिए हाँ। चला जाता है, तो कैसे इन लोग का जो है रोजी क्या रोजगार करेगा, चलेगा? बंदा मजबूर है, मजबूर हो तो तो मैं कोई यहाँ जेबे से करेगा। रिक्वेस्ट करूंगा कि हरियाणा सरकार जो है माननीय ये मनोहर लाल खट्टर जी, कि आम मजदूर का दिहाड़ी जो है प्रत्येक दिन 700 रुपया कर दिया जाए, ताकि इनका भी घर का पालन पोषण और बच्चों का जो है भविष्य बना सके। इन्हीं वायरल सच मुद्दे को फिर हम अगले नेक्स्ट वीडियो में मिलते